आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन के कीबोर्ड में टेक्नो फ़ोन के कीबोर्ड में टाइपिंग नहीं हो रहा है तो अपने फ़ोन में कीबोर्ड टाइपिंग प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद नीचे आइए। नीचे आएंगे तो ये ऐप मैनेजमेंट आएगा। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करिए। ऐप मैनेजमेंट ओपन होने के बाद ऊपर अब ये ऐप लिस्ट आएगा। ऐप लिस्ट पे क्लिक करिए। ऐप लिस्ट ओपन होने के बाद अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आएंगे तो आपके फ़ोन में ये जी बोर्ड आएगा, गूगल कीबोर्ड आएगा। तो आप ये जी बोर्ड पे क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद नीचे ये फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। उसके बाद ऊपर ये स्टोरेज एंड कैशे आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे क्लियर कैशे पे क्लिक करिए। लेफ्ट में ये क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होता है। ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद बैक आइए। बैक आने के बाद अपने फ़ोन को रीबूट करिए, बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए आपके टेक्नो फ़ोन में कीबोर्ड में टाइपिंग हो रहा है। तो यहाँ पे अब कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो इस तरीके से कीबोर्ड प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।